यह देखो बच्चों रोड रोलर। हिंदी में इसे रोड रोलर कहते हैं। यह मशीन सड़क को दबाकर मजबूत बनाती है। यह देखो बच्चों एक्सकेवेटर। हिंदी में इसे खुदाई मशीन कहते हैं। यह मिट्टी और पत्थर खोदने के काम आती है। यह देखो बच्चों बूम लिफ्ट। हिंदी में इसे बूम लिफ्ट कहते हैं। यह लोगों को ऊंचाई तक ले जाती है। यह देखो बच्चों डंप ट्रक। हिंदी में इसे डंप ट्रक कहते हैं। यह मिट्टी और पत्थर ढोता है। यह देखो बच्चों मोटर ग्रेडर। हिंदी में इसे मोटर ग्रेडर कहते हैं। यह सड़क को बराबर करता है। यह देखो बच्चों क्रेन। हिंदी में इसे क्रेन कहते हैं। यह भारी सामान ऊपर उठाती है। यह देखो बच्चों जैकहैमर। हिंदी में इसे जैक हैमर कहते हैं। ये पत्थर और कंक्रीट तोड़ता है। यह देखो बच्चों व्हील लोडर। हिंदी में इसे व्हील लोडर कहते हैं। यह मिट्टी और रेत उठाता है। यह देखो बच्चों कंक्रीट मिक्सर। हिंदी में इसे कंक्रीट मिक्सर कहते हैं। यह सीमेंट और रेत मिलाता है। यह देखो बच्चों ट्रेंच डिगर। हिंदी में इसे खाई खोदने की मशीन कहते हैं। यह जमीन में खाई बनाती है। यह देखो बच्चों बुलडोजर। हिंदी में इसे बुलडोजर कहते हैं। यह भारी मिट्टी और मलबा हटाता है। यह देखो बच्चों सीजर लिफ्ट। हिंदी में इसे सीजर लिफ्ट कहते हैं। यह सीधी ऊपर उठती है। यह देखो बच्चों बैकहो लोडर। हिंदी में इसे बैकहो लोडर कहते हैं। यह खोदने और उठाने दोनों काम करता है। यह देखो बच्चों पानी का टैंकर। हिंदी में इसे पानी का टैंकर कहते हैं। यह निर्माण स्थल पर पानी लाता है। यह देखो बच्चों पेवर मशीन। हिंदी में इसे पेवर मशीन कहते हैं। यह सड़क पर डामर बिछाती है। यह देखो बच्चों फोकलिफ्ट। हिंदी में इसे फोकलिफ्ट कहते हैं। यह भारी सामान उठाती है। यह देखो बच्चों ड्रैगलाइन। हिंदी में इसे ड्रैगलाइन कहते हैं। ये गहरी खुदाई करती है। यह देखो बच्चों लोडर। हिंदी में इसे लोडर कहते हैं। यह सामान उठाने का काम करता है। यह देखो बच्चों बैचिंग प्लांट। हिंदी में इसे बैचिंग प्लांट कहते हैं। यह कंक्रीट तैयार करता है। यह देखो बच्चों स्किड स्टीयर लोडर। हिंदी में इसे स्किड स्टीयर लोडर कहते हैं। यह छोटी जगह में काम करता है। यह देखो बच्चों टावर क्रेन। हिंदी में इसे टावर क्रेन कहते हैं। यह बहुत ऊंचाई तक सामान उठाती है। यह देखो बच्चों कंपैक्टर। हिंदी में इसे कंपैक्टर कहते हैं। यह जमीन को दबाकर मजबूत बनाता है। यह देखो बच्चों स्क्रैपर। हिंदी में इसे स्क्रैपर कहते हैं। यह जमीन को समतल करता है। यह देखो बच्चों डामर संयंत्र। हिंदी में इसे डामर संयंत्र कहते हैं। यह सड़क बनाने का सामान तैयार करता है। यह देखो बच्चों पाइलिंग मशीन। हिंदी में इसे पाइलिंग मशीन कहते हैं। यह जमीन में गहरे खंभे लगाती है।